1965 की जंग की कामयाबी में F-86 सेबर और F-104 स्टार फाइटर लड़ाकर तैयारों के शाना बशाना नंबर 31 विंग के B-57 बम्बार्ड तैयारों ने भी कलीदी किरदार अदा किया। 7 और 8 स्क्वाड्रन पर मुश्तमिल इस विंग के पायलट्स और नेविगेटर्स ने कमाल बहादुरी से दुश्मन की सफों में घुसकर उसकी ईंट से ईंट बजा दी और लाजवाल कुर्बानियों की नई तारीख रकम की। वो चाहे पठानकोट हो या हलवाड़ा, अमृतसर हो या आदमपुर, जामनगर हो या दूर अफ्तादा आगरा, दुश्मन का कोई भी ठिकाना इन बम्बार्ड तैयारों के कहर से बच न सका। इन मौसर जंगी कार्रवाइयों में कई नामवर हवाबाज और नेविगेटर्स हीरो बनकर उभरे। कहीं नजीब खान, विलियम हार्नी और बिल लतीफ आगरा और आदमपुर को नेस्तनाबूद करते दिखाई दिए, तो कहीं रईस रफी, यूसुफ अलवी, सादत अख्तर और पीटर क्रिस्टी हलवाड़ा और पठानकोट को रौंद चले। कहीं इकबाल और लोदी ने अपनी कीमती जानों का नजराना पेश करके अमृतसर को तबाह किया, तो कहीं फौरी, सिकंदर और शम्स जामनगर को खंडर में तब्दील कर देना था। दौरान जंग 22 अदद B-57 तैयारों से लैस नंबर 31 विंग ने 1000 टन पर मुश्तमिल बॉम्ब लोड 170 कामयाब परवाजों के जरिए दुश्मन के मुख्तलिफ ठिकानों पर गिराए। इसके बरक्स दुश्मन, जो कि तादाद में इनसे 3 गुना ज्यादा था, अपने 60 अदद कैनबरा बम्बार्ड तैयारों से सिर्फ 90 मिशन ही कर सका। दुश्मन के ये मिशंस भी नाकस हिकमत अमली और पायलट की नाअहली के बिना पर पाक फजाइया को कोई खातिर ख्वाह नुकसान न पहुंचा सके। गर्ज पाक फजाइया के इन हवाबाजों ने शुजात की नई दास्तान रकम की और जंग के इख्तिताम पर 9 सितारा जुरत हासिल करके पाक फजाइया का सबसे ज्यादा तमगे हासिल करने वाला विंग बनकर उभरा। पाकिस्तानी कौम पाक फजाइया के शहीदों और गाजियों को सलाम पेश करती है।